पहला प्रैक्टिकल टाइपराइटर 1867 में अमेरिकन मैकेनिक क्रिस्टोफर लैथम शोल्स द्वारा आविष्कार किया गया था और 1868 में पेटेंट कराया गया था। मूल डिजाइन में एक कीबोर्ड और एक तंत्र शामिल था जो टाइप बार का उपयोग करता था, प्रत्येक के अंत में एक चित्र के साथ कागज पर स्याही लगाने के लिए। अगले कई दशकों में टाइपराइटर के डिजाइन में सुधार और नवाचार किए गए, जिसमें कैरियज रिटर्न लीवर की शुरुआत और क्वर्टी कीबोर्ड लेआउट का विकास शामिल है, जो आज भी उपयोग में है। 19वीं सदी के अंत और 20वीं सदी की शुरुआत में टाइपराइटर के व्यापक रूप से अपनाने से लोगों के लिखने और व्यापार के तरीकों में बदलाव आया, जिससे ये तेज और अधिक कुशल हो गया। डिजिटल तकनीक के उदय के बावजूद टाइपराइटर इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बना हुआ है और इसे नवाचार और प्रगति के प्रतीक के रूप में याद किया जाता है।